यूनानी जड़ी बूटियों से बना लीमरा का डिप डिप जोशांदा। सर्दी, खांसी, नजला, जुकाम ये सब हमें परेशानी में डाल देते हैं, पर क्या आपको पता है आपकी समस्याओं का एक हल है? डिप डिप जोशांदा एक हैरत अंगेज नेचुरल इलाज जो सर्दी, खांसी, नजला, जुकाम और गले की खराश के लिए बेहद फायदेमंद है। एलर्जी या मौसमी तब्दीली से होने वाली सर्दी खांसी की समस्या हो तो यह यूनानी जड़ी बूटियों से बना डिप डिप जोशांदा बेस्ट है, और इसका बनाना भी आसान। 1 कप गर्म पानी लें, टी बैग को डिप डिप करें, जोशांदा तैयार। न उबालने की दिक्कत, न छानने की परेशानी, है न कमाल का नुस्खा। लीमरा का डिप डिप जोशांदा बच्चे हो या बुजुर्ग सभी के लिए सेफ, बिना किसी साइड इफेक्ट के।